रोज़ा सिर्फ मुंह बंद करने का नहीं है, आंखें भी रोज़ा रखें। तकवा कब मिलेगा? जब आंख भी रोज़ा रखे, बेहया ना हो, ज़ुबान रोज़ा रखे, बदज़ुबानी ना हो, कान रोज़ा रखें, किसी की ग़ीबत ना हो, दिल रोज़ा रखे, किसी से नफ़रत ना हो, हाथ रोज़ा रखें, किसी पे ज़्यादती ना हो, पाँव रोज़ा रखें, किसी गलत महफिल में चल के ना जाए। अपने दिलों को सबसे साफ़ कर दो, सबसे साफ़